Hello and welcome, and in this video we will discuss an amazing idiom, elephant in the room. So first we will discuss its meaning and then we will have a look at some situations and examples. तो शुरू करते हैं. Well, elephant in the room का क्या मतलब है? तो जब भी हम बात करते हैं elephant in the room की, इसका मतलब कोई एक ऐसा टॉपिक हो सकता है जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है, बड़ा टॉपिक है, कुछ ऐसा कंट्रोवर्शियल इश्यू हो सकता है जो कि ऑब्वियस है, एवरीवन नोज अबाउट इट, सबको पता है, बट कोई इसको मेंशन नहीं करना चाहता है या कोई इसको डिस्कस नहीं करना चाहता है. क्यों? बिकॉज अगर आप इसको डिस्कस करते हो तो ये एटमॉस्फेयर को, यानी जहाँ पे आप बैठे हैं, अपना जो उसका एटमॉस्फेयर है, माहौल है, सिचुएशन है, उसको अनकंफर्टेबल बना देगा, या वहाँ पे जो कुछ लोग हैं उनको अनकंफर्टेबल कर देगा. तो इसीलिए आप इसको डिस्कस करना अवॉइड करते हैं. तो बेसिकली यू अवॉइड द एलिफेंट इन द रूम या यू इग्नोर द एलिफेंट इन द रूम. बट फिर भी अगर आप डिस्कस करते हैं तो आप ये कह सकते हैं, ओके, लेट्स डिस्कस द एलिफेंट इन द रूम, लेट्स टॉक अबाउट द एलिफेंट इन द रूम. ये अलग बात है कि अगर आप डिस्कस करोगे तो जो सिचुएशन है वो अनकंफर्टेबल हो जाएगी, जो माहौल है या कुछ लोग हैं ये अनकंफर्टेबल हो जाएंगे. यू गॉट इट? अब क्वेश्चन ये है कि वाई एलिफेंट इन द रूम, एलिफेंट ही क्यों? जस्ट बिकॉज इसके साइज़ की वजह से. एलिफेंट आप जानते हैं बहुत बड़ा होता है, तो अगर एलिफेंट रूम में है तो आप जानते हैं कि इसके बारे में हर किसी को पता होगा, एवरीवन वुड नो अबाउट इट. और ये जो चीज़ है कोई इग्नोर नहीं कर सकता, यानी हर किसी को इसके बारे में पता है. अगर आपके रूम में एक एलिफेंट है तो हर किसी को पता होगा ना उस एलिफेंट के बारे में. तो बेसिकली ये जो इश्यू है, हर कोई उस इश्यू को देख रहा है कि हाँ भाई इश्यू है. ओके, अब उस इश्यू को वो लोग डिस्कस नहीं करना चाहते हैं, अगेन जैसे कि मैंने बताया, बिकॉज जो माहौल है वो अनकंफर्टेबल हो जाएगा. ओके, वेल, जहाँ तक सेंटेंसेस की बात है तो यहाँ पे ज़्यादा सेंटेंसेस नहीं होते हैं. आपके पास होंगे आई एम इग्नोरिंग द एलिफेंट इन द रूम, या लेट्स इग्नोर द एलिफेंट इन द रूम, या लेट्स अवॉइड द एलिफेंट इन द रूम, या लेट्स टॉक अबाउट द एलिफेंट इन द रूम, या फिर लेट्स डिस्कस द एलिफेंट इन द रूम. इसी तरह के आपके पास सेंटेंस होंगे. ज़्यादातर आपको सिचुएशंस मिलेंगी जहाँ पे आपको ये लाइंस यूज़ करनी होंगी. अंडरस्टैंड? अब इन सिचुएशंस को डिस्कस करते हैं. सम वीमेन आर हैविंग अ गेट टुगेदर, यानी कुछ वीमेन हैं आपस में बातचीत कर रही हैं. उनमें से कोई एक वुमन है जिनके हस्बैंड इम्बेजलमेंट में पकड़े गए. अब इम्बेजलमेंट होता है कि किसी कंपनी में कोई फाइनेंशियल फ्रॉड करता है तो उसको इम्बेजलमेंट कहते हैं, कि पैसे की उन्होंने कुछ फ्रॉड किया, कुछ हेरा फेरी कर दी, तो इसको इम्बेजलमेंट कहते हैं. ओके, तो किसी उनमें से एक वुमन है, उनके हस्बैंड ने एम्बेजलमेंट उसमें पकड़े गए. सबको पता है इसके बारे में, एवरीबडी नोज अबाउट इट, बट वो इसको डिस्कस नहीं करना चाहते बिकॉज ऑब्वियसली ये माहौल को अनकंफर्टेबल कर देगा. ओके, तो वो क्या करें, दे आर इग्नोरिंग द एलिफेंट इन द रूम. और इस पर्टिकुलर केस में जो एलिफेंट इन द रूम है वो ये है कि उनका हस्बैंड जो है वो इम्बेजलमेंट में पकड़ा गया. तो जो ये टॉपिक है ये एलिफेंट इन द रूम है, सबको पता है, सब जानते हैं इसके बारे में, सबको दिख रहा है, बट अगर ये डिस्कस करते हैं तो बहुत अनकंफर्टेबल हो जाएगा पूरा माहौल एंड सिचुएशन. ओके, अब एक और देखो आप, अमित हैज़ फेल्ड हिज एग्ज़ाम रिसेंटली. ओके, अमित एग्ज़ाम में फेल हो गया. अब वो अपने रिश्तेदारों के यहाँ जाते तो आप समझ सकते हैं क्या सिचुएशन होगी. आफ्टर सम डेज ही गोज़ टू अ फैमिली गैदरिंग, जिसमें उनके कज़न, चाचा, मामा ये सब थे. अब वहाँ पे नोबडी वांट्स टू ब्रिंग इट अप, यानी ये जो टॉपिक है इसको कोई लेके नहीं आना चाहता है कि वो एग्ज़ाम में फेल हो गया है. तो यानी वो क्या करें, दे आर इग्नोरिंग द एलिफेंट इन द रूम. यहाँ पे एलिफेंट इन द रूम क्या है, अमित का एग्ज़ाम में फेल होना. ये जो टॉपिक है ये एलिफेंट इन द रूम है इस समय. अब जो उनके अंकल हैं ये शुरू करते हैं बातचीत. नाउ हिज अंकल स्टार्ट्स बाय सेइंग दैट लेट्स टॉक अबाउट द एलिफेंट इन द रूम. और जैसे वो ये बोलते हैं तो अमित की सिट्टी पिट्टी गुम हो जाती है कि अब तो डांट पड़ेगी या अब एम्बेरसमेंट होगी. एंड ही स्टार्ट्स डिस्कसिंग वाई अमित हैज़ फेल्ड हिज एग्ज़ाम. अंडरस्टैंड? तो आई होप आपको ये क्लियर समझ आ गया होगा. यहाँ पे आप एक और सीन देख सकते हैं कि जर्नलिस्ट एंड पॉलिटिशियंस के आपस में गेट टुगेदर हो रही है और बेसिकली एक उनका एक टाइप का मीटिंग चल रहा है और वेरियस टॉपिक पे वो बात कर रहे हैं. लेकिन कोई भी पुअर कंडीशन ऑफ कंट्रीज़ इकोनॉमी के बारे में बात नहीं करना चाहता है, क्योंकि अगर कोई ये बात करेगा
तो जो सिचुएशन होगी बहुत अनकंफर्टेबल हो जाएगी वहाँ पे, और वो लोग उन पॉलिटिशियंस को, जो जर्नलिस्ट हैं, पॉलिटिशियंस को नाराज़ नहीं करना चाहते हैं, तो इसीलिए वो ये टॉपिक लेके नहीं आना चाहते हैं। हर किसी को पता है कि इकोनॉमी की कंडीशन बहुत ख़राब है, बट कोई इस टॉपिक को लेके नहीं आना चाहते, बिकॉज अगर कोई इस टॉपिक को लेके आएगा तो जो सिचुएशन है वो अनकंफर्टेबल हो जाएगी बहुत ज़्यादा। मीन्स दे डिडंट वॉन्ट टू डिस्कस द एलिफेंट इन द रूम। ओके, वेल माय डियर, आई होप आपको ये टॉपिक अच्छा लगा होगा, ठीक से समझ आया होगा, and you can appreciate this by subscribing to the channel, and you can like this video and share with your friends. Thanks for watching. Take care. God bless you.